मम्मा मुझे भी ये खिलौना दिलाओ ना। मैं नहीं दिलाऊंगी ये फालतू की चीजें, जाके पढ़ाई कर। हाँ ठीक है करता हूँ, मैं खुद ही बना लूंगा। मम्मी पता नहीं क्या समझती है अपने आप को। पहले मैं इसका मुंह बनाने के लिए इसको तैयार कर लेता हूँ, उसके बाद इसके ऊपर पेपर चिपका दूंगा। पेपर की कटिंग करने के बाद मैं इसके ऊपर कान और नाक चढ़ा देता हूँ ताकि ये दिखने में अच्छा लगे। कान और नाक तो बन गए, अब इसके ऊपर बाल भी चिपका देता हूँ, आंखें भी चिपका दी है, बस अब कलर करना बाकी रह गया है। कलर का काम भी लगभग हो गया है, उसके बाद मम्मी को जाके बताऊंगा। मम्मी तो इसको देखकर बिल्कुल चौंकी जाएगी। बस अब इसको कपड़े पहना देता हूँ, उसके बाद मम्मी को दिखाने चलूंगा। बन गया मेरा खिलौना, कितना मस्त लग रहा है यार। मम्मा ये देखो मेरा नया खिलौना। वाह बेटा, किसने दिलाया ये तुमको? मम्मा मैंने इसको अपने हाथों से बनाया है। मैंने इतना अच्छा खिलौना बनाया है दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब करके जाना आप लोग।